गर्मियों का दिन था। एक पाकिस्तानी तोता आम का राजा बनकर आया। दूसरी तरफ इंडियन तोता कहता है, आम तो हमारे ज्यादा मीठे हैं। पाकिस्तानी तोता अपने आम तोड़ने लगता है और इंडियन तोता अपने आम तोड़ने लगता है। गांव वाले शोर करते हैं। फिर दोनों ने एक साथ आम खाए और दोनों हंस पड़े। पाकिस्तान और इंडिया का असली स्वाद दोस्ती में है। आम के लिए पाकिस्तान वाले लाइक और सब्सक्राइब करो, इंडिया वाले कमेंट करो।